نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم لي صدري سورة زمر آیت نمبر 14 سے 31 تک کہہ دیجئے اللہ تعالی کی آبدو میں عبادت کرتا ہوں. اس سورہ کافرون میں بھی آتا ہے لا آبدو ما تعبدو, میں اس کی عبادت نہیں کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو. یا فرمایا آبدو میں عبادت کرتا ہوں, مخلص لہو دینی خالص کرتے ہوئے, لہو اس کے لیے دینی اپنی اطاعت. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ مضمون اس صورت میں بار بار آئے گا, اور کیونکہ اس کا موضوع ہی ہے توحید عملی, اللہ تعالی کے کلام کی یہ بلاغت ہے, اس کا معجزہ ہے کہ ایک ہی بات بار بار بھی دہرائی جائے تو اس کے حسن میں کمی نہیں ہوتی, بلکہ ہر دفعہ ایک مضمون کو بار بار پڑھنے سے, بار بار تکرار کرنے سے کلام کا حسن اور بڑھ جاتا ہے. اور بھی کئی جگہوں پہ قرآن میں اسی طرح کی تکرار آئی ہے. آپ دیکھیں کہ یہاں پہ بھی ہم نے سورت کے آغاز میں ہی پہلے پڑھا آیت نمبر 2 میں, انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا له الدین علی للہ الدین الخالص. یعنی نبی ہم نے آپ پر یہ کتاب اتاری ہے آپ کے ساتھ, تو آپ عبادت کرو اللہ کی اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے, آگاہ ہو جاؤ کہ اطاعت خالص اللہ ہی کرتے ہیں. اس کے بعد فرمایا قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین, نبی آپ کہہ دیجئے مجھے حکم ہوا کہ میں عبادت کروں اللہ کی اس کے لیے اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. اور اب تیسری دفعہ فرمایا قل اللہ اعبد, کہہ دیجئے اللہ ہی کی میں عبادت کرتا ہوں, مخلصا له دینی اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. تکرار ہے, تاکید ہے, اصرار ہے ایک ہی بات پہ. پھر آگے بھی فرمایا فاعبدوا ما شئتم من دونی, تمہاری مرضی ہے تم عبادت کرتے رہو جس کی تم چاہتے ہو, تمہیں میں مجبور نہیں کرتا, اس کے سوا جس کی تم چاہو عبادت کرو. جیسے سورہ کافرون میں بھی ہے لا اعبدوا ما تعبدون, میں تو اس کی عبادت نہیں کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو. لکم دینکم ولی دین, قل کہہ دیجئے ان الخاسرین, بے شک خسارے میں رہنے والے اللہ دینا وہی لوگ ہیں, خسروا انفسہم جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنے آپ کو, اپنے نفسوں کو, اپنی جانوں کو, واہلیہم اور اپنے گھر والوں کو, یوم القیامتی قیامت کے دن, الا ذالک هو الخسران المبین, آگاہ ہو جاؤ, خبردار ہو جاؤ کہ یہی صریح خسارہ ہے, یہی کھلا خسارہ ہے. دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ غلط طریقے اختیار کرتے ہیں دولت کمانے کے لیے, اور پھر اس پہ عیش کرتے ہیں, گھر والوں کو بھی عیش و عشرت کا سامان فراہم کرتے ہیں, لیکن اس طرح کر کے وہ اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی طرف دھکیل رہے ہیں. یہ کوئی ان کے ساتھ بھلائی نہیں کر رہے, اپنے بچوں کو اگر کوئی حرام کھلاتا ہے تو ان کے ساتھ کوئی نیکی نہیں ہے, دراصل وہ خود کو بھی اور ان کو بھی جہنم کا ایندھن بنانے کے اسباب پیدا کر رہے ہیں. پورے تحریم میں لگا فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. لیکن اگر کوئی شخص اس کے باوجود اپنے آپ کو بھی اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کا ایندھن بنانے پہ تلا ہوا ہے, تو پھر اس سے بڑھ کر خسارہ کس کا ہوگا؟ الا ذالک, خبردار ہو جاؤ, یہی ہے کھلا خسارہ. لہم, اب وہ خسارہ کیا ہے؟ لہم ان کے لیے من فوقہم, ان کے اوپر سے,
फौक क्या होता है, फौकियत देना भी होता है ना लफ्ज, ऊपर से जुलल साहिबान होंगे, जुल्लत उनकी जमा, मिनन नारी आग की, उनके ऊपर आग के साहिबान होंगे, आग के जैसे बादल होते हैं, जैसे तबक होते हैं, जैसे किसी के ऊपर आग ने साया किया हुआ है। वमिन तहतिहिम जुलल, और उनके नीचे से भी साहिबान होंगे, उनके ऊपर भी आग के साहिबान तने हुए होंगे और उनके नीचे भी आग होगी, आग के भुभुक्के होंगे, तह दर तह, तबक दर तबक। दालिका युखव्विफुल्लाहु बिही इबादह, ये है वो, यानी वो नुकसान ये है जिससे डराता है, युखव्विफु खौफ दिलाता है अल्लाह ताला जिससे इबादहु अपने बंदों को, अपने बंदों को अल्लाह डरा रहा है ऐसे नुकसान से, ऐसी तकलीफ से, इस चीज से अल्लाह ताला डरा रहा है। या इबाद फत्तकून, तो ऐ मेरे बंदो तुम मुझसे डर जाओ, अल्लाह तुम्हें इससे डरा रहा है तो तुम डर जाओ, फत्तकूनी मुझसे डर जाओ ऐ मेरे बंदो। कितना मोहब्बत भरा अंदाज है ना, मेरी इन वईदों से डर कर अपने आप को जहन्नम की आग से बचाने की कोशिश कर लो। या इबादी फत्तकूनी, लेकिन अगर तुम नहीं मानते फिर वो दूसरी तरह के लोग भी हैं, और लजी न जताना वो तागूता, और वो लोग जो बचे रहे तागूत से। हाँ नहीं, ये डरने वाले कौन हैं? अल्लाह कह रहे हैं ना अल्लाह के बंदो उससे डर जाओ, तो वो डरने वाले कौन हैं? वो लोग हैं जिन्होंने इज्तनाब किया तागूत से, जो बचे रहे तागूत से। तागूत का लफ्ज कुरान में कई बार आया है, इसे कहते हैं हमें सूरत बकरा की साइट में भी पढ़ा था, मन यकफुर बिताहूद व युमिन बिल्लाहि फकद इस्तमसका बिल उरवतिल वुस्का, जो भी तागूत का इनकार करे और फिर अल्लाह पर ईमान लाए तो हमने बहुत, तो उसने बहुत मजबूत कड़ा थाम लिया, उरवतिल वुस्का, तो वहां पे भी लफ्ज तागूत आया था। तागूत जो है वो तगा से है, सरकशी इसका मतलब होता है, इसी से लफ्ज तो यानी भी बनता है। मैंने पहले भी आपको बताया था कि दरिया जब अपने किनारों से बाहर निकलता है ना, दरिया का पानी तो कहते हैं तो यानी आ गई है, और अगर वो अपने अंदर ही बहता रहे तो बड़ा खूबसूरत मंजर पेश करता है, लेकिन जब अपनी हदूद से तजावज करता है तो हम कहते हैं दरिया में तो यानी आ गई है। इंसान के साथ भी सेम ऐसे, अगर वो अल्लाह की बंदगी की हद में रहे तो वो अल्लाह का बंदा, उसका खलीफा, अशरफुल मखलूकात, लेकिन जब वो अल्लाह की बंदगी की हदूद से बाहर निकल गया, उससे तजावज किया, तो फिर वो तागूत है। फिर उन हदूद को फलांगने के बाद, चाहे वो अपने नफ्स का बंदा बन जाए, चाहे वो दौलत का बंदा बन जाए, चाहे वो किसी अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागने लगे, तो वो कुछ भी हो, हर चीज ही फिर तागूत है, जिसने अल्लाह के अलावा किसी और की हाकमियत का तौक अपने गले में डाल लिया, अल्लाह की नजर में फिर वो तागूत है। तो यहाँ उन लोगों का जिक्र है जिन्होंने तागूत की अदात या तागूत की इबादत करने से किनारा कशी अख्तियार कर, इज्ताना बुत तागूत अन याबुदूहा, कि वो बचे रहे तागूत से कि उसकी इबादत करें। अब हमें देखना है कि हमारे लिए क्या चीज तागूत है, हमारी ख्वाहिशात नफ्स, या दौलत की देवी, या ये दुनियावी स्टेटस, किस चीज को हमने तागूत बनाया है। अगर हम उससे बच के व अनाबू, और उन्होंने रुजू कर लिया इलल्लाही, अल्लाह की तरफ, लहुमुल बुशरा, तो फिर उनके लिए खुशखबरी है, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला खुशखबरी दे रहा है, फबशिर इबादी, तो आप खुशखबरी सुना दें मेरे बंदों को, उन बंदों को जिन्होंने अल्लाह की तरफ रजू किया, उनको बशारत सुना दीजिए, अल्लाहुम्मा जालना मिन्हुम, अल्लाह ताला हमें अपने उन बंदों में शामिल कर दे। अल्लज़ीना यस्तमीउनल क़ौला, वो लोग जो सुनते हैं बात को, इस्तमा, इस्तमा किसको कहते हैं? हमारे यहाँ तो कहते हैं कवाली की महफिल है, तो आज इस्तमा होगा, वहां पे सब महफिल समा होगी, तवज्जो से बात सुनना, जो तवज्जो से सुनते हैं बात,
यत्ताबिऊना अहसनहू के पैरवी करते हैं उसके बेहतरीन पहलू की, उसमें से अच्छी बात की पहली पैरवी करते हैं। पहले बात को गौर से सुनते हैं फिर उसमें से अहसन की पैरवी करते हैं। ये अहसन क्या है, यानी दीन हमारा जो है ना इसके भी मुख्तलिफ दर्जे हैं। पहला दर्जा है इस्लाम, फिर इससे भी ऊंचा दर्जा है ईमान। जैसे कुरान में आता है कि इनसे कहो, इन बदवियों से, कि अभी ईमान के दिलों में दाखिल नहीं हुआ, बल्कि कहो कि हम इस्लाम लाए। ये ना कहो कि हम ईमान लाए, बल्कि कहो हम इस्लाम लाए। अभी तुम इस्लाम लाए हो, अभी ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। फिर दूसरा दर्जा ईमान का है, फिर उससे भी ऊंचा दर्जा एहसान का है। ये तीनों दर्जात हम पीछे पड़ गए हैं। तो जो लोग दर्जे एहसान पे फाइज होते हैं, फिर उन्हें अल्लाह फरमाता है वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह मुहसिनीन से मोहब्बत करता है। फिर ऐसे लोगों से अल्लाह ताला मोहब्बत करने लगता है। तो हमें भी चाहिए कि हम दीन के मामले में ज्यादा से ज्यादा मेहनत करें, बेहतर से बेहतर पर पहुंचने की फिक्र करें। लेकिन हमारा तर्जे उलट होता है। दुनिया के मामले में तो हम चाहते हैं कि खूब से खूब तर मिले हम, लेकिन दीन के मामले में हम कम से कम पर गुजारा करना चाहते हैं। अच्छे भले टांगे हमारी ठीक होंगी तो बैठ के नमाज पढ़ रहे उनके पास हो, ठीक ठाक भागते दौड़ते चलते फिरते नमाज पढ़ने के मामले में बैठ के नमाज पढ़ रहे होंगे, तो ये फिर आसन की पैदवी तो ना हुई। हम कम से कम पे राजी हो जाते हैं। और इसी तरह इसका मतलब ये भी हो सकता है कि जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अगर कोई आपके साथ ज्यादती करता है तो आप बदला ले सकते हैं, लेकिन आसन तरीका क्या है, आसन बात क्या है, माफ कर दें। माफ करना ज्यादा बेहतर है, लेकिन बदला लेने की भी इजाजत है। अब इनमें से हम किसकी पैरवी कर रहे हैं, जिसकी मर्जी कर लें, लेकिन जो अल्लज़ीना यस्तमीउन अल-क़ौल फ़यत्तबिऊन अहसना, जो लोग सुनते हैं बात को फिर उसके अहसन की पैरवी करते हैं, अच्छी बात की पैरवी करते हैं, फिर उनके लिए क्या है, उलाइका अल्लज़ीना हदाहुमुल्लाह, यही वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह ने हदायत दी है। उलाइका हुम उलुल अलबाब, यही वो लोग हैं जो अकल वाले, क्योंकि अकल का तकाजा यही है कि दीन को प्रेफरेंस दी जाए, दीन की बात को पहले रखा जाए, उसको अहमियत दी जाए। अफमन हक्का अलैहि कलिमतुल असाब, क्या भला वो शख्स के हक्का साबित हो गई उस पर कलिमतुल असाब, अजाब की बात। आफा अंता तुंकिज़ु मन फिन्नार, क्या आप छुड़ा लेंगे उसको जो आग में है। जिस शख्स के लिए अल्लाह ताला ने लिख दिया कि अब उसका अंजाम आग है, खत्म अल्लाह वाला कुलूबिहिम, ये वो लोग हैं जो अजाब से मुतल्लिक अल्लाह की कानून की जद में आ चुके हैं, अतमाम हुज्जत होने के बाद इनके दिलों पर मुहरें लगा दी गई हैं और वो गुमराही में इस हद तक आगे जा चुके हैं कि आप ईमान की तरफ उनकी वापसी का कोई इम्कान नहीं। हालांकि आपकी ख्वाहिश होती थी कि ये लोग ईमान ले आए, बड़े बड़े सरदार अबू जहल उत्बा रबिया, आपकी ख्वाहिश के जवाब में आपसे कहा जा रहा है ये लोग तो अब आपका ईंधन बनने वाले हैं, अब इस मरहले पे आप इनको बुरे अजाब से, भयानक अंजाम से बचा नहीं सकते, क्योंकि अब इन पर अजाब का फैसला मुसल्लत हो चुका है। इसके बाद भी एक जुमला महजूफ है कि क्या वो शख्स जिस पे साबित हो चुकी है अजाब की बात, क्वेश्चन मार्क है, अमन होगा फिर जन्नत, उस शख्स की तरह हो सकता है जो जन्नत में जाएगा, ये दोनों बराबर तो नहीं हो सकते। मैं क्या आप बचाएंगे, तुम किसू अंकाजा युन की जो था बचाना छुड़ाना, क्या आप छुड़ा लेंगे उनको जो आग में जाने वाले हैं। लाकिन अल्लज़ीन तक़ू, लेकिन वो लोग इत्तक़ू जो डर गए, रब्बहुम अपने रब से, लहुम गुरफ़ुन उनके लिए बाला खाने हैं, गुरफ़त उन कमरे को कहते हैं, बाला खाने ऊंचे चुबारे, मिन फौकिहा उनके ऊपर से, गुरफ़ुन मबनियतुन उनके ऊपर से भी बनाए हुए बाला खाने, यानी उनके लिए बाला खानों पर बाला खाने होंगे, एक दूसरे के ऊपर चुने हुए होंगे। इसका ये भी मतलब हो सकता है कि अल्लाह ने जन्नत में कई कई मंजिला रिहाइश गाहें उनके लिए बनाई हों, और इसका ये मतलब हो सकता है कि जो जन्नत के दर्जे हैं, कहा जाता है जन्नत के 100 दर्जे हैं,
हर दर्जे वाला अपने से ऊपर वाले दर्जे के लोगों को इस तरह से देखेगा जैसे हम सितारों को देखते हैं। फिर वो लोग अपने से ऊपर वालों को ऐसे देखेंगे जैसे वो सितारों को हम देखते हैं। इतने इतने उनके दरमियान फासले हैं। तजरी मिन तहतिहल अनहारु, बहती हैं उनके नीचे से नहरें। वाद अल्लाह, अल्लाह का वादा है, अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। ला युखलिफुल्लाहु मीआद, अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। हमें कैसे पता चले आखिरत में, तो हम कैसे यकीन कर ले? वैसे तो हमें मोमिन का ईमान भी होना चाहिए कि अल्लाह ताला झूठ नहीं बोलता, सच बोलता है। अल्लाह कुरान में मतलब मन अस्तकु मिन अल्लाह कीला, अल्लाह से बात में सच्चा कौन हो सकता है? लेकिन अगर हम कोई एग्जाम्पल भी देखना चाहें तो हमें कुरान में कई मिसालें मिलती हैं कि अल्लाह ताला ने कैसे कैसे अपने वादे पूरे किए। हजरत मूसा की वालदा को कहा कि इसको फेंक दो दरिया में, डाल दो पानी में, मैं वापस लाऊंगा तेरे पास। अल्लाह ने कैसे वादा पूरा किया? उस वक्त तो यूं लग रहा था कि एक दूध पीते बच्चे को पानी में डाल दी और अल्लाह की बात पे यकीन करके कि मैं इसे वापस लाऊंगा, अल्लाह वापस लाया ना। तो अल्लाह ताला अपने वादों में सच्चा है, दुनिया में भी चाहे वो वादे हों चाहे आखिरत के मुतल्लिक वादे हों। तो हमें अल्लाह के वादों पर यकीन रखना चाहिए क्योंकि ला युखलिफुल्लाहु मीआद। अलम तरा अन्नल्लाह अंजल मिन समाई मान, क्या नहीं देखा आपने कि बेशक अल्लाह ताला ने उतारा है मिन समाई मान, आसमान से पानी। फसलकहु, फिर चलाया उसे यनाबिया फिल अर्स, यनाबिया यम्बू उनकी जमा है, चश्मों की सूरत में जमीन में। सुम्मा युखरिजु बिही, फिर वो निकालता है उसके जरिए ज़रअन, खेतियां, ज़राअत से। मुख्तलिफन अलवानहु, मुख्तलिफ है रंग उसके, लौन रंग को कहते हैं। खाई वाले वाक़े में हमने पढ़ा था सूरह बकरा में, मा लौनुहा, उसका रंग क्या है, तो उसकी जमा लौन की अलवान। अलवानहु मुख्तलिफ है रंग उसके। सुम्मा यहीजु, यहीजु फिर वो खुश्क हो जाती है। फतराहु, फिर तुम देखते हो उसको मुसफर्रन, जर्द। सुम्मा फिर यज अलहु, वो कर देता है उसको हुतामा, चूरा चूरा, रेजा रेजा। इन नफी जालिका, बेशक इसमें लज़िक्रा, यकीनन एक नसीहत है। लिउलिल अलबाब, अकलमंद लोगों के लिए, होशमंद लोगों के लिए। गौर किया जाए तो हम देखें कि फसलें जो उगती हैं, एक फसल का उग कर नशोनुमा पाना, फिर पूरी तरह तैयार होना, फिर उसके बाद पक कर सूख जाना, फिर कट कर चूरा हो जाना। इस सारी चीजों को अगर हम अपनी जिंदगी के मुख्तलिफ मराहल के साथ मिलाएं और उसके साथ एक नक्शा मुख्तलिफ मराहल का अपनी जिंदगी के देखें कि जिस तरह फसल के उगने पर किसान खुश होता है, इसी तरह जब बच्चा पैदा होता है तो कैसे खुशियां मनाई जाती है। फिर वो बच्चा परवरिश पाकर जवान होता है, जैसे किसान अपनी लहलहाती फसल को देख के जवान होता है, तो हर शख्स अपने बच्चों की जवानी पे खुशी का इजहार करता है। और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इंसान के बालों में सफेदी आने लगती है, जवानी की ताकत घटना शुरू हो जाती है, उसकी कुव्वतें कमजोर पड़ने लगती हैं, और एक दिन आता है उसे कब्र में उतार दिया जाता है, फिर वो मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो जाता है। और फसलों का भी यही हाल है, फसलों का और इंसानों का लाइफ साइकिल एक जैसा है। दोनों में फर्क सिर्फ इतना है कि फसल के उगने से लेकर कटने तक का जो अरसा है वो चंद महीनों का होता है, जबकि इंसानी जिंदगी का ये दौरानिया मुख्तलिफ हो सकता है। बहरहाल जिंदगी दोनों जगह मुश्तरक है, इकट्ठी है। साइंसी नुक्ता नजर से भी अगर देखा जाए तो इसी तरह से सेम चीजें हैं दोनों। अफमन शरह अल्लाहु सदरहु लिल इस्लाम, तो क्या भला वो शख्स कि खोल दिया अल्लाह ने सीना उसका, सदरहु उसका सीना, शरह
खोल दिया सदरहू उसका सीना लिल इस्लामी इस्लाम के लिए। फहुआ अला नूर मिन रब्बिही बस वो एक नूर पर है अपने रब की तरफ से। शरह सदर होना भी अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। हजरत मूसा अलैहि सलाम ने इसके लिए दुआ भी मांगी थी, रब शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उकदतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, या अल्लाह मेरा सीना खोल दे। तो शरह सदर जिस शख्स को हासिल हो जाए फिर उसके दिल में तौहीद जम जाती है, फिर वो अंधेरों से निकलकर इल्म की रोशनी में आ जाता है, फिर वो अल्लाह की तरफ हर वक्त रुजू करता है, अल्लाह का जिक्र करते करते उसकी जबान कभी नहीं थकती, और वो लोगों से हुस्ने सलूक करता है, अपने दिल से कीना निकाल देता है। तो अल्लाह ताला हमें भी शरह सदर अता फरमाए। या फरमाया क्या जो शख्स जिसके सीने को अल्लाह ने खोल दिया है यानी उसे शरह सदर अता फरमा दिया है लिल इस्लामी इस्लाम के लिए, फहुआ अला नूरिन मिन रब्बिही और वो अपने रब की तरफ से नूर पर है। यहाँ फिर वही हज़फ़ का असूर है, महज़ूफ़ है एक जुमला कि क्या वो उस शख्स की तरह हो सकता है जो अंधेरों में है, यानी एक वो शख्स है जिसे अंदरूनी बसीरत हासिल है, उसे शरह सदर हासिल हो गया और उसका दिल ईमान के नूर से जगमगा रहा है, क्या वो उस शख्स की तरह हो जाएगा जो अंधेरों में भटक रहा है? ऐसा नहीं हो सकता। बस हलाकत है, बर्बादी है उन लोगों के लिए जिनके दिल सख्त हो गए अल्लाह के जिक्र से। कासियाती कुलूबुहुम, सख्त है उनके दिल। कसावत कल्बी का लफ्ज भी हम उर्दू में पढ़ते हैं, दिलों की सख्ती, दिल जिनके पत्थर हो गए, जैसा कि हमने पीछे सूरह बकरा में पढ़ा था, सुम्मा कसत कुलूबुहुम फिर उनके दिल सख्त हो गए इसके बाद, गोया कि वो पत्थरों की तरह से। उलाइका फी ज़लालिल मुबीन, ये लोग खुली गुमराही में हैं क्योंकि उनके दिल नरमी से महरूम हो चुके हैं, नाचे अब ना तो उनके दिलों में अल्लाह के जिक्र का कोई शौक है और ना ही वो अल्लाह की तरफ रजू करने का कोई शौक रखते हैं, इसलिए ये लोग खुली गुमराही में है। अल्लाह नज़ल अहसन अलहदीस, अल्लाह ने नाजिल की है बेहतरीन बात। किताब मुतशाबिहन यानी किताब ऐसी मुतशाबिहन के मिलती जुलती हैं उसके आयात, मसानिया जो बार बार दोहराई जाने वाली हैं। हदीस हम आमतौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कॉल फेल और आपकी तकलीफ को समझते हैं, लेकिन हदीस का लफ्ज कुरान में और भी मानों में आया है, जैसे एक जगह पे आया यही हदीस इन बाद इसके बाद वो किस चीज पे ईमान लाएंगे, नई बात नई चीज खबर के लिए भी ये लफ्ज आता है। तो वैसे हदीस का जो तो भी मतलब है वो तो है बातचीत गुफ्तगू कलाम। यहाँ भी फरमाया अल्लाह नज़ल अहसन अलहदीस, अल्लाह ने बेहतरीन कलाम हासिल किया किताबन किताब की सूरत में, उसके मज़ामीन मुतशाबिहन वहम मुशाबे भी हैं, मसानिया बार बार दोहराए गए हैं। मुतशाबिहन से मुराद कुरान के अल्फाज उसकी आयात उसके मज़ामीन का आप उसमें मुशाबे होना है, और ये मुशाबहत कुरान के अहम मज़ामीन की तकरार की वजह से पैदा होती है। जैसे हम देखते हैं कि किस्सा यादिन इबलीस कुरान में 7 मरतबा या 6 मरतबा आया। मसानिया का मानी है दोहराई हुई या जोड़ों की सूरत में, जैसे बात सूरतों भी सूरतें भी जोड़ों की शक्ल में, मसानिया बार बार दोहराई जाने वाली। तक शइरु मिनहु जुलूदुल लजीना यख्शौन रब्बहुम, तक शइरु रोंगटे खड़े हो जाते हैं, मिनहु इससे इन आयात को सुन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं इसकी तलावत से उन लोगों के जो अपने रब से डरते हैं। यख्शौना जो अपने रब से डरते हैं, वो जब अल्लाह का कलाम सुनते हैं
तो उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, उनके सुमा तलीना जुलूद हूं, फिर नर्म हो जाती हैं उनकी खालें, उनके चमड़े, उनके बदन पे एक तरह से एक फीलिंग वो महसूस करते हैं। जिसने भी कभी ये फीलिंग महसूस की हो कि कुरान की कुछ आयात जब उसको समझ के सुन रही हूँ या पढ़ रही हूँ, तो उनके बदन और उनके दिल नरम होकर अल्लाह के जिक्र की तरफ झुक जाते हैं, उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वकुलूब हूँ, और उनके दिल इला जिक्र अल्लाह के जिक्र की तरफ, ज़ालिका हुदल्लाह, यही अल्लाह की हदायत है, यहदी बिही मन यशाउ, जिस वो हदायत देता है जिसको वो चाहे, यानी वो इसके जरिए से जिसे चाहता है उसे हदायत देता है। वमन युज़लिलिल्लाहु, और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे, फमा लहू मिन हाद, तो उसके लिए फिर कोई हदायत देने वाला नहीं, उसको फिर रास्ते पे लाने वाला कोई नहीं है, फमा लहू मिन हाद, से पता चलता है कि हदायत सिर्फ अल्लाह की तरफ से मिलती है। हमें हदायत के लिए दुआ करनी चाहिए, क्योंकि जिसकी गुमराही पे अल्लाह की तरफ से मोहर सबत हो जाए, फिर से कौन हदायत दे सकता है। फमन युज़लिलिल्लाहु फमा लहु मिन हाद, अफमन यत्तकी, तो भला वो शख्स, क्या भला वो शख्स, यत्तकी, जो बचने की कोशिश करेगा, बिवजही, अपने चेहरे के जरिए, यानी अपने चेहरे को ढाल बनाकर, सुअल अजाबी, बुरे अजाब से, यानी अजाब से बचने के लिए अपने चेहरे को ढाल बना लेगा, अपने चेहरे पर रोकेगा अजाब को, अफ़मन यत्तकी, क्या भला वो शख्स जो रोकेगा, बिवजह ही, अपने चेहरे पर सुअल अजाबी, बुरे अजाब को, यौमल क़ियामती, क़यामत के दिन, जहाँ फिर महजूफ है एक फिक्रा कि वो हो सकता है उस शख्स की तरह जो जन्नत में जाने वाला है, ऐसा शख्स जिसका चेहरा क़यामत के दिन बदतरीन अजाब की जद में होगा, और वो आग के थपेड़ों को अपने चेहरे पर रोकने के सिवा इसके पास कोई चारा नहीं होगा, क्या उस शख्स से बराबर हो जाएगा जो जन्नत के आला दर्जों में मजे ले रहा होगा। वकील अलिज़ालिमीन, और कहा जाएगा ज़ालिम से, ज़ूकू, चखो, वहाँ कुन तुम तकसिबून, जो तुम कमाते थे, जो अमल तुम दुनिया में किया करते थे, उन्हें बता दिया जाएगा कि ये सब तुम्हारे अपने ही अमाल का नतीजा है, जो आज यहाँ आग की शक्ल अख्तियार कर रहे हैं। कद्दबल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, जुटलाया था उन लोगों ने जो इनसे पहले थे, वअताहुमुल अज़ाब, तो आया उनके पास अज़ाब, मिन हैसु, ऐसी जगह से, ला यशऊरून, जहां से वो शऊर भी नहीं रखते। फअदाकहुमुल्लाहुल खिज़्या, तो मजा चखाया उन्हें अल्लाह ने, अदा का चखाना, खिज़्या, रुसवाई का, फिल हयाति दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, वाला अजाबुल आखिरति अकबर, और आखिरत का अजाब तो बहुत बड़ा है, लौ कानू, काश के वो जानते होते, काश के उन्हें मालूम होता, क्या मालूम होता, तो कुछ अल्लाह आज फरमा रहा है, हम इससे आंखें बंद किए हुए, अगर हम जानना चाहें तो कुरान ने हर चीज हमें बता दी, हम जानते बूझते आंखें बंद किए हुए, अब हम कुरान पढ़ रहे हैं, जिंदगी हमारी आंखों के सामने नहीं आ जाती, जन्नत दोज़ख़ आख़िरत, हश्र का दिन, कब्र की बातें, सब कुछ हमारे सामने है, लेकिन काश वो जानते, और उस दिन फिर कहेंगे, लौ कुन्ना नस्मऊ नाक़िल मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर, काश के हम सुन लेते या हम जान लेते, मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर, तो हम फिर आग वालों में से न होते। وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, اور بلا شبہ یقیناً ہم نے بیان کی ہے لوگوں کے لیے, فی هذا القرآن, اس قرآن میں, من كل مثل, ہر طرح کی مثال, لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, تاکہ وہ نصیحت پکڑیں, نصیحت حاصل کریں. اللہ تعالیٰ نے
मुख्तलिफ तरह से मिसालें बयान करके मुख्तलिफ अहकाम को कुरान ने खोल खोल के बयान किया, सलूक बदल बदल के बयान किया है, लाअल्लहुम यतफक्करून, शायद वो नसीहत हासिल कर लें। कुरान अरबियन, ये कुरान अरबी है, बगैर कजी के है, इवज कजी टेढ़ापन, किसी कजी वाला नहीं है। लाअल्लहुम यतफक्करून, ताकि वो डर जाए या बच जाए। अल्लाह ताला ने उन्हीं की जबान में कुरान नाजिल किया है, फसीह बलीग अरबी में उतारा है, इसकी जबान बहुत सादा सलीस है, इसलिए लाअल्लहुम यतफक्करून, शायद के ये लोग बच जाएं, समझ आ जाए। ज़रब अल्लाहु मसलन रजुलन, बयान की है अल्लाह ताला ने मिसाल एक शख्स की। मसलन रजुलन, एक ऐसे शख्स की मिसाल बयान की है, फी ही शुराकाउ, जिसमें कई शरीक हैं, मुतशाकिसूना, बद मजाज हैं, बाहमी झगड़ने वाले हैं। यानी एक ऐसा शख्स है जो गुलाम है एक ऐसे मालिक का, बल्कि एक की बजाय कई मालिकों का वो गुलाम है, उसके कई मालिक हैं, और वो सब के सब कैसे हैं, मुतशाकिसून, कुछ झगड़ने वाले हैं, बाहम बाहम मुखालफत करने वाले हैं, यानी उनकी आपस में ही नहीं बनती, और ये उन सब का सांझा एक गुलाम है। तो आप सोचें कि वो जो एक कहेगा दूसरा हो सकता है उसके खिलाफ बात करे, तो ये किसकी बात माने। तो ये जो लफ्ज़ है ना मुतशाकिसूना, इसका मतलब है, ये लफ्ज़ शाकिसा यश का सु शक्सन से है, और तशाकसा बाबे तफाउल से फिर आता है, या तशाकसु तशाकुसन, एक दूसरे की मुखालफत करना, फिर उससे ये लफ्ज इस्मुल फाइल बना है कि बाहम एक दूसरे की मुखालफत करने वाले। यानी अल्लाह ने बयान की है एक मिसाल ऐसे मर्द की जिसमें शरीक हैं बाहम मुखालफत करने वाले कुछ शुरका, और दूसरा एक ऐसा आदमी है, वह राजुलन सालमन ले राजुलन, जो सालम एक ही आदमी का गुलाम है। देखो उस जमाने में गुलामी आम थी, इसलिए मिसालें भी इसी तरह की दी जा रही है कि एक आदमी तो कई मालिकों का गुलाम है और एक ही मालिक का गुलाम। हल यस्तवियानी मसला, क्या ये दोनों मिसाल में बराबर हो सकते हैं। कितनी खूबसूरत अल्लाह ताला ने तमसील बताई है ना तौहीद अमली की, कि दो गुलामों की हालत का तकाबुल कर दिया, एक गुलाम के कई आका हैं वो भी जिद्दी हैं और मुख्तलिफ मिजाज रखने वाले हैं, और दूसरा गुलाम वो है जिसका एक ही आका है। सोचने की बात है, अगर चार आपस में जिद रखने वाले मालिक एक गुलाम खरीद लें इकट्ठे मिलके, तो वो गुलाम तुम हर वक्त मुसीबत में रहेगा, कभी एक को खुश करना चाहेगा कभी दूसरे। इसके बारेक्स अगर किसी गुलाम का एक ही मालिक हो तो उसके लिए अपने आप मालिक को खुश करना ज्यादा आसान होगा। तो हम इंतजामी मूड में भी इस मिसाल को समझ सकते हैं कि अगर एक स्कूल के दो तीन प्रिंसिपल हो तो कैसे चलेगा। तो इसी तरह से अल्लाह ताला तौहीद बता रहा है हमें, शिर्क और तौहीद के मामले को अगर हम देखें इस मामले में, तो हमारे सामने हर चीज सामने वाजे हो जाती है। एक अल्लाह के बंदे बनकर अगर रहे तो सुकून में रहेंगे, और अगर मुख्तलिफ देवी देवताओं के पुजारी बनोगे तो मुसीबत में फंस जाओगे। तो अल्लाह ताला ने बड़ी खूबसूरत मिसाल दी, जैसे इकबाल ने भी कहा, वो एक सजदा जिसे तू बुरा समझता है, हजार सजदे से देता है आदमी को नजात। अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ अल्लाह के लिए है, बल अक्सर हूँ ला यालमून, बल्कि उनमें से अक्सर लोग जानते नहीं है। इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी फौत होने वाले हैं और बेशक वो भी सब सब मरने वाले हैं। तुम्मा इन्नकुम यौमल कियामती, फिर तुम बेशक क्यामत के दिन, इंदा रब्बिकुम तख्तसिमून, अपने रब के पास आपस में झगड़ोगे। अब जी झगड़ा क्या हो सकता है, वो भी हो सकता है जैसे पीछे हमने पढ़ा के, तो एक दूसरे पे इल्जाम धरेंगे कि तुमने मुझे गुमराह किया था, हम तुम्हारी वजह से गुमराह हुए थे, और ये झगड़ा वो भी हो सकता है कि जैसे वसल्लम की क्यामत के दिन शहादत देंगे कि अल्लाह मैंने तेरा पैगाम पहुंचा दिया था, लेकिन वहां कुछ लोग इनकार कर देंगे कि नहीं ये बात हम तक तो नहीं पहुंची, और बहसो तकरार की नौबत आ जाएगी। तो यहाँ पे पीछे हमने पढ़ा था ना, फला नस अलन्नल्लज़ीना उस्सिला इलैहिम वला नस अलन्नल्मुरसलीन, हम उनसे भी पूछेंगे जिनकी तरफ रसूलों को भेजा गया,
और उनसे भी पूछेंगे जिन्हें रसूल बनाकर भेजा गया था। तो वहां सब पैगंबरों से पूछा जाएगा कि क्या तुमने हमारा पैगाम पहुंचा दिया था। तो ये जो है ये झगड़ा भी हो सकता है। अभी इस हफ्ते की दुआ के लिए बहुत थोड़ा टाइम रह गया है। रब्बना, ऐ हमारे रब, हबलना, हमें अता कर दे, मिन अजवाजीना, हमारी बीवियों में से, वजुर्रियातीना, और हमारी औलादों में से, कुर्रत आयुन, आंखों की ठंडक, वजअलना, और हमें बना दे, लिल मुत्तकीन इमामा, मुत्तकीन का इमाम। कल इंशाल्लाह इसको दोबारा से दोहरा लेंगे। सुबहानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका वनतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।